Morning students, today we will discuss what is operating system and how operating system acts as an resource manager. Welcome to 1 bit extra computer classes. Firstly, we see what is operating system. Operating system is an essential program for every computer system. Operating system har computer system ke liye bahut hi zaruri program hota hai. It is the only program that runs all the time as long as the computer is operational. ये ही वो program है जो सारा का सारा time active होता है जैसे ही हमारा computer working में आता है. It becomes active as the computer is switched on and exits only when the computer is switched off. ये तभी active हो जाता है जब हम computer को switch on करते हैं और ये तब exit करता है जब हम हमारे computer को switch off करते हैं. Without an operating system, the hardware of computer is just like a dumb machine. बिना operating system के हमारे computer के hardware भी ऐसे होते हैं जैसे कि dumb machine हो. Operating system हमारे computer का heart होती है. ये बिल्कुल वैसे ही कार्य करती है जैसे कॉलेज में एक प्रिंसिपल. जैसे प्रिंसिपल सारे के सारे रिसोर्सेज को सारे ऑपरेशंस को मैनेज करता है बिल्कुल वैसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम भी हमारे कंप्यूटर सिस्टम के सारे रिसोर्सेज को मैनेज करता है सारे ऑपरेशंस को कंट्रोल करता है. Its definition is an operating system is a set of programs which acts as an interface between computer hardware and user. Operating system एक system software होता है और system software means ये ऐसे set of programs ऐसे programs का set होता है जो हमारे system की जरूरत को पूरा करते हैं. Operating system system के लिए design किया गया है. Operating system is a set of programs which acts as an interface. Operating system is the software that manages and controls the overall operation of the computer system. Operating system ही वो software है जो computer system के सारे resources को manage भी करता है और control भी करता है. It is the program that sits between the user and hardware of the computer. ये user और hardware के बीच बैठता है, user की demand को पूरा करता है and it provides an operational environment to the user and application program. ये user को एक convenient environment provide करता है कि वो conveniently और easily अपने सारे hardwares को use करके और सारे software programs को use करके applications program को use करके. We say operating system is an integrated set of program that acts as an intermediate between the user and hardware of the computer system. User और hardware के बीच ये intermediate काम करता है और it hides the internal detail of the hardware of the computer system and presents to the user an easier and convenient environment to work with. ये एक user से computer की हार्डवेयर्स की इंटरनल डिटेल्स को हाइड करता है और एक यूजर को सिर्फ इजियर और एक कन्वीनियंट एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है कि वो इजीली काम कर पाए अपना बिना किसी इंटरनल डिटेल्स को जाने. कॉमनली यूज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम इन मार्केट आर विंडोज, मैकिंटोश, एमएस डॉस, यूनिक्स, लिनक्स. ये कॉमनली यूज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम हैं. नाउ वी सी ऑपरेटिंग सिस्टम एक्ट्स एज एन रिसोर्स मैनेजर. Operating system manages all the resources of the computer for their proper utilization. Operating system हमारे computer के सारे resources को manage करता है ताकि उनका proper utilization हो सके, किसी भी resource का misuse ना हो. Therefore, it is also called as a resource manager. इसीलिए इसको resource manager भी कहते हैं. Function performed by operating system as resource manager are resource manager के रूप में ये क्या क्या function काम perform हो जाए. Process management. Whenever any process needs any type of resource, then operating system will maintain the track of each resource development. यानी operating system ये decide करता है जब भी कोई process किसी resource की demand करता है तो ये decide करेगा कि वो resource किस process को मिलेगा, कितनी देर के लिए मिलेगा और जब वो resource का usage हो जाए तो वो process से वापस ले लेना. इट मीन्स रिसोर्स को अलोकेट करना और देन डी अलोकेट करवा लेना. सारा ऑपरेटिंग सिस्टम का ही काम होता है. जब भी प्रोसेस किसी भी रिसोर्स की डिमांड करेगा तो ऑपरेटिंग सिस्टम उसको स्टेटस को चेक करेगा, उस रिसोर्स के स्टेटस को, क्या वो रिसोर्स फ्री है. इसके लिए वो इट इम्प्लीमेंट्स सम पॉलिसी फॉर द पर्पज ऑफ डिटरमाइनिंग हु विल गेट द रिसोर्स अमंग ऑल. ये डिसाइड करने के लिए
रिसोर्स किसको देना है, इसके लिए वो कोई भी पॉलिसी यूज कर सकता है, सीपीयू शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स यूज कर सकता है। उसके बेस पे डिसाइड करेगा कि कौन सा रिसोर्स, फ्री रिसोर्स किस प्रोसेस को देना है और कितनी देर के लिए देना है, फिर अलोकेट कराना एंड देन डी अलोकेट कराना। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑपरेटिंग सिस्टम की ही होती है। नेक्स्ट इज मेमोरी मैनेजमेंट। एज ए मेमोरी मैनेजर ऑपरेटिंग सिस्टम कीप ट्रैक्स ऑफ द अवेलेबल मेमोरी। मेमोरी मैनेजर के रूप में ऑपरेटिंग सिस्टम हमारी अवेलेबल मेमोरी को चेक करता रहता है, डिसाइड करता है कि विच पार्ट ऑफ द मेमोरी इज टू बी एलोकेटेड और डी एलोकेटेड। फिर ये डिसाइड करता है मेमोरी को चेक करके कि कितनी मेमोरी फ्री है और कितना उस मेमोरी का पार्ट कितना अलोकेट करना है और देन डी एलोकेट करना है। फ्री मेमोरी किसको प्रोवाइड करनी है और जब उसका काम खत्म हो जाए तो किससे वापस लेनी है। द ऑपरेटिंग सिस्टम ट्रैक्स ऑल द मेमोरी यूज्ड बाय ईच प्रोसेस सो दैट व्हेन ए प्रोसेस टर्मिनेट्स इट डी एलोकेटेड द मेमोरी। ऑपरेटिंग सिस्टम सारी की सारी मेमोरी को ध्यान में रखता है कि जब एक प्रोसेस का काम खत्म हो जाए तो उससे मेमोरी को वापस भी लेना है। ऑपरेटिंग सिस्टम आल्सो मैनेजेस द सेकेंडरी डिवाइसेज। प्राइमरी मेमोरी के साथ साथ ये सेकेंडरी मेमोरी को भी ध्यान में रखता है, मैनेज करता है। फॉर एग्जाम्पल इट परफॉर्म्स टास्क ऑफ डिस्क मैनेजमेंट, और सेकेंडरी मेमोरी को मैनेज करने के लिए ये डिस्क मैनेजमेंट का टास्क परफॉर्म करता है। नेक्स्ट इज डिवाइस मैनेजमेंट। एज ए डिवाइस मैनेजर इट प्रोवाइड्स इंटरफेस बिटवीन सिस्टम हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, सिस्टम हार्डवेयर सॉफ्टवेयर और यूजर के बीच इंटरफेस का काम करता है। इट प्रोवाइड्स द प्रॉपर कोऑर्डिनेशन बिटवीन इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेज। तो इनपुट और आउटपुट डिवाइसेज के बीच भी प्रॉपर कोऑर्डिनेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑपरेटिंग सिस्टम की ही होती है। मतलब जब भी कोई इनपुट आउटपुट डिवाइस की डिमांड आती है यूजर के थ्रू, तो ये देखता है कि कौन सा डिवाइस हमारा फ्री है और उस फ्री डिवाइस को डिमांड पर अलोकेट करना एंड देन डी अलोकेट कराना, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑपरेटिंग सिस्टम की ही होती है। यानी व्हेन डिमांड्स फॉर आईओ डिवाइसेज कम्स, इट मैनेजेस द डिवाइस, देन अलोकेट द डिवाइस एंड देन डी अलोकेट द डिवाइस व्हेन द यूसेज ऑफ दैट डिवाइस फिनिश बाय अ पर्टिकुलर प्रोसेस। नेक्स्ट इज फाइल मैनेजमेंट। ऑपरेटिंग सिस्टम वर्क्स एज अ फाइल मैनेजर, कंट्रोल्स द नेमिंग, ओपनिंग, क्लोजिंग, क्रिएशन, डिलीशन एंड एक्सेस ऑफ फाइल्स ऑफ डेटा एंड प्रोग्राम्स। ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल मैनेजर का भी काम करता है और इसके लिए ये हमारी जो फाइल्स हैं उनको क्रिएट करना, उनको नेम देना, ओपन करना, क्लोज करना, डिलीट करना, उस फाइल की एक्सेसिंग करना, ये सारे के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के ही होते हैं। नेक्स्ट इज सिक्योरिटी एंड प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड्स सम लेवल ऑफ सिक्योरिटी, ये सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम कीप्स ऑल द इंफॉर्मेशन सिक्योर। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे कंप्यूटर की सारी की सारी इंफॉर्मेशन को सिक्योर रखता है एंड प्रोटेक्ट्स इट फ्रॉम अनऑथोराइज्ड एक्सेस, और हमारी जो भी इंफॉर्मेशन है उनको प्रोटेक्ट करता है अनऑथोराइज्ड एक्सेस से। हमारी इंफॉर्मेशंस उन्हीं के लिए अवेलेबल रहती है जो ऑथराइज्ड यूजर्स होते हैं। इट मेक्स यूज ऑफ पासवर्ड फॉर दिस पर्पज, इस पर्पज के लिए ये पासवर्ड का यूज करता है। इस ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे सिस्टम के इंफॉर्मेशंस को सिक्योर भी रखता है। स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट ऑपरेटिंग सिस्टम। इट वर्क्स एज एन रिसोर्स मैनेजर। वी हैव स्टार्टेड द कोर्स ऑफ बेसिक ऑफ कंप्यूटर पार्ट टू। आपको इस पूरे कोर्स का बेनिफिट लेना है, अपना सारा सिलेबस इजीली कवर करना है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दें, बेल बटन प्रेस कर दें ताकि आपको अगली वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू, बाय बाय, हैव ए नाइस डे।